दुनिया के 4 सबसे खतरनाक जीव। नंबर 1 बिच्छू। दोस्तों वैसे तो हमारे घरों के आसपास बिच्छू निकलते रहते हैं, लेकिन ये दुनिया के सबसे खतरनाक जीवों में से एक हैं और इनके काटने से हर साल लगभग 3500 लोगों की मौत हो जाती है। नंबर 2 कुत्ता। दोस्तों वैसे तो डॉग्स ज़्यादातर लोगों को पसंद होते हैं, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि हर साल लगभग 59,000 लोगों की मौत कुत्ते के काटने से होती है। नंबर 3 सांप। दोस्तों ये भी दुनिया के सबसे खतरनाक जीवों में शामिल हैं, क्योंकि हर साल लगभग 1,38,000 लोगों की मौत इनके काटने से होती है। नंबर 4 मच्छर। दोस्तों यह दुनिया का सबसे खतरनाक जीव है, जो कि हमें बिल्कुल भी खतरनाक नहीं लगता, लेकिन इनके काटने से प्रतिवर्ष 7,50,000 लोगों की मृत्यु हो जाती है, जो कि दुनिया के सभी जीवों में सबसे ज़्यादा है। तो बस दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।